हेलो दोस्तों, तो कैसे आप लोग। फिर से एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं वूपिंग कफ के बारे में, यानी काली खांसी के बारे में कि काली खांसी क्यों होता है, इनके सिम्टम्स क्या क्या हैं और इनके ट्रीटमेंट क्या है। तो वीडियो में पूरा बनी रहिए, वीडियो को स्किप मत कीजिए। वीडियो जो है बहुत नॉलेजफुल होने वाली है। वूपिंग कफ जो है कि इन्फेक्शन डिजीज है जिससे जो खांसते हुए जो आपको जो कफ आता है और सांस लेने में आपको जो है वूपिंग की आवाज़ सुनाई देती है, यानी घर घर की जो आवाज़ सुनाई देती है। यह जो है ब्रोटीला नामक बैक्टीरिया से जो ये इन्फेक्शन जो है फैलता है। ये इन्फेक्शन जो है आपके कपड़े से, क्लॉथ से और क्या बोलते हैं टॉवल वॉवल से, ये सब चीज़ों से आपको ये फैलता है। अब बात कर लेते हैं इनके सिम्टम्स के बारे में। तो आपको सिम्टम्स क्या क्या हो सकते हैं। तो जुकाम और खांसी आपको हो सकता है, साथ में आपको फीवर आ सकता है या उल्टी भी आपको ये वॉमिटिंग हो सकती है। आपको जो है खांसी के दौरे पड़ सकते हैं, शरीर में नीला पड़ सकता है, सांस लेने में आपको दिक्कत हो सकती है। ये सब इनके कुछ जो है वो सिम्टम्स हैं। हम बात कर लेते हैं इनके ट्रीटमेंट के बारे में कि आप ट्रीटमेंट क्या क्या दे सकते हैं। एक टैबलेट है जो कि एजिथ्रोमाइसिन है, जो कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन को कम करता है, उसके लिए आप दे सकते हैं, जो कि एजिथ्रोमाइसिन के नाम से आपको मिल जाएगा मार्केट में। या आप ये नहीं देना चाहते हैं तो कैप्सूल आता है मॉक्सिक एंड जिसमें एमोक्सिसिलिन पोटेशियम कार्बोनेट आपको मिलता है, जो कि कोई ब्रांड के नाम से आप जो ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हम बात कर लेते हैं सिरप के बारे में कि इनके साथ जो आप सिरप कौन सा सिरप दे सकते हैं। तो सिरप आता है एम्ब्रोडेल डी के नाम से आता है, वो आप दे सकते हैं, जो कि 2 चम्मच सुबह शाम दे सकते हैं और दोपहर को भी, यानी 3 टाइम आपको देना होता है। और टैबलेट की बात करें तो हम वेसोनोल टैबलेट आप जो है 10 mg जो आता है वो 1 गोली रोजाना जो है आप दे सकते हैं, जो कि 1 सप्ताह तक आपको देना होता है, जिससे कि वो आपकी जो वूपिंग कफ जो है वो पूरी तरीके से वो समाप्त हो जाती है। हम बात कर लेते हैं बच्चों में आप क्या क्या दे सकते हैं। हम तो एजिथ्रोमाइसिन का एक ड्रॉप आता है, जो कि आप रोज़ाना जो है 2 ml से लेकर 2.5 ml तक आपको जो है डेली आप दे सकते हैं इनको। और सिरप की बात करें तो एम्ब्रोडेल डी जो है आप वो दे सकते हैं, सिरप 1 चम्मच जो है आपको सुबह शाम आप दे सकते हैं। कर लेते हैं ड्रॉप का जो है बेटनोसोल, जो इनका ब्रांड नेम है और जो कि इसमें पाया जाता है बेटामेथासोन पाया जाता है, जो कि 2.5 ml जो है रोज़ाना एक बार रात को जो है आपको दे सकते हैं। तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, ताकि ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियो आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।